you cannot catch everything here. So for a new reader who is not acquainted with Jain epistemology, Sruta, Gyan, Gyan Mimamsa, the commentary is giving here the complete theory of knowledge. The Jain theory of knowledge, that is epistemology, holds that the soul is inherently capable of knowing or cognizing all things, the self as well as the non-self, with all their attributes. Sabar Prakashak. Gyeye jo hai, wo dono hai. Atma bhi aur anatma bhi. Gyeye hai. But this capacity of the soul is obstructed by the veil of jnanavarni karma, obscuring karma, which permits only a piecemeal and fragmental cognition. Jnanavarni karma, because it is partially removed in every soul. There is no soul in the world which has no partial removal of jnanavarni karma. Therefore, partially it is removed. So there is some hope. Some hope. That is the law. ये तो अनात्मा थी जाए जो ज्ञान ना होए तो पदार्थ ने आत्मा में कोई फर्क है. The knowledge is perfect when the veil is totally removed, and it is imperfect when there is only partial removal. Partial removal starts from अक्षरस अनंतमो भागो निचु गाड़ियो भवाई. अक्षर का अनंतमा भाग, दैट इज द इनफाइनाइटेसिमल पोर्शन ऑफ द लीस्ट नॉलेज, दैट इज अक्षर, वन लेटर, यू नो, इनफाइनाइटेसिमल पार्ट ऑफ दैट इज दैट रिमेन्स एवर अनकवर्ड अनऑब्स्क्योर्ड एवर. चेक प्रदेश खुला रहे ना, ये कैसे निगोदना जीव मापा निगोदना જીવ માત્ર ને જીવ માત્ર એ નિગોદના જીવ ને સંકિત ન થાય. સંકિત એકેન્દ્રીજી બેન્દ્રી તેન્દ્રી ચોઇન્દ્રી સંકિત ન થાય. એન્દ્રી તેન્દ્રી માં સંકિત જે છે એ પડતું સંકિત આવે, જે ઉપસમ સંકિત આવેલું છે જીવને રિવર્સમાં આવે, ત્યારે એ વખતે પડીને બેન્દ્રી તેન્દ્રીમાં પેદા થઈ જાય, એટલે પાછળનું સંકિતનો સ્વાદ એનો જે રહી જાય એને કહે શાસ્વાદન સમ્યક દ્રષ્ટિ. એ રે તેટલો વખત રે અપર્યાપ્ત અવસ્થા, પછી એ બી ચાલી જાય. પણ ધીસ 14 ગુણસ્થાન ઇઝ ઇમ્પોર્ટન્ટ ટુ અન્ડરસ્ટેન્ડ ધેટ. સો ધ બટ ઇન ધ ફર્સ્ટ ગુણસ્થાન ઇટ ઇઝ તો ચોથું જ આવે ટોટલી મિથ્યા તો ચોથું આવે. હા બરાબર, મેડિકલમાં દાખલ થાવ પહેલા મારો ડોક્ટર થાવ, ધેટ ઇઝ એન્ટ્રન્સ એન્ટ્રન્સ એક્ઝામ. આટલો તો એન્ટ્રન્સ છે. The knowledge is direct, pratyaksha, or indirect, paroksha, according to as it emerges without the help of any instrument or with the help of any instrument. If there is no help of the instrument, it is direct knowledge. Directly, soul itself has that knowledge without any external instrument like indriya, organ, any other thing. Brain. Brain, anything. Nothing else is required. But if there is help of the other thing, indriya, etc., then the knowledge becomes indirect. It is not the direct, it is indirect. પ્રત્યક્ષ ઓર પરોક્ષ. ઇન ધ ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટ મહારાજ, એક ક્વેશ્ચન. જો ડાયરેક્ટ નોલેજ હોગા થ્રુ સેલ્ફ, ઉસમેં રાગ દ્વેષ ચિપકેગા યા નહીં ચિપકેગા? યુ શુડ બી વેરી વેરી વેલ differentiate between the function of jnanavarni karma and mohini karma. Yes. Don't mix them. Yes. Okay. Don't mix them. I agree.
It is not the function of Jnanavarni karma to make rag or dvesh. I agree. Jnanavarni karma only obscures knowledge. If the obscure is removed, you can have the knowledge. If obscure is there, you cannot have the knowledge. It has nothing to do with rag or dvesh. It is separate thing. Now with the Mohini karma, that is the department of Mohini karma. Deluding. Deluding karma. That deluding karma, if it is in Udaya, there will be rag and dvesh. Even if it is a direct knowledge. But if the direct knowledge is keval gyan, that is okay. Wo to mithyatva. Because it is not there. Mohini karma is all. First you have to remove Mohini karma, then and then you can have keval gyan. Barma gunasthan. That is the condition. Dasme mein khatam hoga, tab jaake barma aayega. Haan, barme mein khatam hoga. Moh barme mein khatam hoga. तेरे में केवल ज्ञान तेरे में थोड़ा रह जाएगा तब तक सवाल ही नहीं कुछ भी नहीं दसवें के एंड में बिल्कुल खत्म हो जाएगा नहीं खत्म नहीं सूक्ष्म रह जाएगा बारहवें के पहले में सब खत्म होगा बारह पहले के मोहनी खत्म होगा और विद इन अंतर मुहूर्त बाकी तीनों फिर तेरे में जाए फिर ओके तेरे में पहले मातुष मुनि की बात खबर है ना मारुष मातुष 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 इतु याद नहीं रहते छता केवल ग्रंथ ही हाँ वो तो तरीका कुछ भी हो सकता वो तो महाराज ने असुच्चा केवली का एक उदाहरण दिया था एक बार तो ये क्लियर हो गया तो लास्ट इज बारहवें के फर्स्ट में खत्म होगा दिस इज पक्का एकदम पक्का दसवें के एंड में खत्म नहीं होगा एंड में सूक्ष्म रह जाएगा तब तक दसवां है आगे बढ़ेगा नहीं ये पक्का है पक्का ठीक है छह करके गया ही जाए तो नहीं तो अग्यार में जाए घर नीचे आएगा वो अग्यार में आया ग्यारहवा वाला तो नीचे जाना ही जाना दूसरे में पड़ेगा और ये राग द्वेष ज्ञाना मोरनिया कर्म का कर्म जानना उसका जानना और जब तक केवली है तब तो शुद्ध है ही है लेकिन अगर डायरेक्ट नॉलेज है अवधि ज्ञान है बट मोहनिया कर्म चालू है तो राग द्वेष जुड़ेगा ही जुड़ेगा राग द्वेष किसका होता है वो नक्की करना एक संकित है आत्मा को होता है राग द्वेष कर्म को होता है वही बात बराबर समझो वो तो कर्म को देहधारी को होता है भगवान तो जाने खाली एने था एने मानिए छे मिथ्यात्व छे मने राग थे मने द्वेष थे हूँ पापी थी गया अरे आत्मा केम नो पापी थे गुरुदेव भी ऐसे के गुरुदेव ने एक बार बोला के ये क्या गीत चला रखे हैं मैं पापी मैं ये मैं आपके शरण में आया बंद कर गीत गुरुदेव ने अपने महाप्रज्ञा जी ने बोला सही बात है अपने उसमें हमें अच्छा नहीं लगता हिंसा यात्रा चल रही है और आप ये गीत चला रहे हो मैं पापी इन मुंबई देयर वाज सन्मुखानंद हॉल इज द लार्जेस्ट ऑडिटोरियम इन फ्रंट ऑफ 3000 पीपल ही सेड मैं तो नास्तिक हूँ गुरुदेव आई डोंट बिलीव इन गॉड दो गॉड इज गोइंग टू कम एंड हेल्प मी आई हैव टू यस बराबर अप्पा करता भी करता है सीधी वाचन है भगवान मेरे को बचाएगा कोई भगवान आने वाला नहीं तुम खुद करना वाला भगवान ने रास्ता दिखाया है ये रास्ते पे चलो सही बात है महाप्रज्ञा ही हिमसेल्फ सेड भाई तो रास्ते को मैं तो भगवान में विश्वास जैन दर्शन तो कहना ऊपर से भगवान करता रहता छे अथवा तो नहीं नहीं तो कौन द आई एम होल एंड सो रिस्पांसिबल फॉर माय डीड के आपने बताया द्रव्य भाई यू आर होल्डिंग हिम ऊपर वाला के ऊपर मेरे को दुख दिया ऊपर वाले की कौन तुम्हारे लिए बैठा है आत्मा नाइदर इंद्रिया नाइदर ब्रेन नाइदर माइंड नथिंग ओनली थ्रू सेल्फ आत्मा दैट कृत्य कृष्ण आगे दैट्स हाउ वी चीट आवरसेल्फ Exactly. Considering and making responsible someone else, whatever you are doing, that is cheating yourself. Doing you are, and you are giving responsibility to someone else. I look at it. अरुण भाई बधा छुट्टी पड़े अपन घर में पहले आम करूं नहीं तो मारूं आम ना थू त्यों का एडवांस है. जी जी. Practical life के day कल्ला के कल्ला. According to the computer program. मैं एनी जागरूकता करूं. मतलब प्रोग्रामर मेक्स द प्रोग्राम व्हेन द प्रोग्राम इज मेड इट रन्स ऑन द कंप्यूटर बट इफ प्रोग्राम इज डिफेक्टिव इट्स कॉल्ड बग देयर इज अ बग इन द प्रोग्राम प्रोग्राम डजंट वर्क प्रॉपरली देन द प्रोग्रामर हैज टू रेक्टिफाई दैट प्रोग्राम ही विल गो टू द कोड एंड चेंज एंड डीबग इट द बग इज रिमूव्ड दैट इज कॉल्ड डीबगिंग सो व्हेन वी मेक कर्म वी आर राइटिंग द प्रोग्राम
And we have to only debug it. Darshan mo programmer chhe. Then nobody else will come and debug your program. You have to do it yourself. No program tha se. It's our own software and we have to do because we are the author of that. No other programmer can do it. Darshan mo programmer chhe. કરે છે પેલો મેં કર્યું અને ધેટ્સ રોંગ આટલું જે કરાવે છે એ રોંગ બિલીફ જે છે ને એ જ પ્રોગ્રામર છે એ જ બદલવા માટે નીકળી શકે કોઈ વસ્તુ બદલાય તો ના બદલાઈ શકાય. Now we come back to the knowledge. For the sake of systematic investigation, the various states of knowledge ranging from the most primitive, imperfect and perverted knowledge of one sense organism such as plants and other beings, up to the most perfect and pure knowledge of the omniscient Kevli, the knowledge have been classified into 5 categories. Mati Gyan, Shruta Gyan, Avadhi Gyan, Manapariv Gyan, Keval Gyan. Mati Gyan is perceptual knowledge. Shruta Gyan is scriptural or verbal knowledge. Avadhi Gyan is knowledge akin to clairvoyance. Manapariyogyan is knowledge akin to telepathy. Omniscience, pure and perfect knowledge. Of these, the first two are indirect or mediate, as they are dependent upon the help of the media, that is sense organs and mind. These are our media, sense organs and mind. And they, because of these, that impossibility of self being transformed into non-self, one sense organ is minimally acquired by all living beings. Mm-hmm. Maximum 5, minimum 1 sense organs. પાંચ ઇન્દ્રિયનું જ્ઞાન જે છે એમાં ઓછામાં ઓછું એક ઇન્દ્રિયનું જ્ઞાન તો બધા જીવન થાય એક ઇન્દ્રિય તો થાય થાય વધારે થાય તો પાંચ ઇન્દ્રિયો તો મતિ જ્ઞાન શ્રુત જ્ઞાન એ જો દો હોય ઉસમે સેન્સ ઓર્ગન્સ ઓર માઇન્ડ ઇન્વોલ્વ હોતે જો કલ ઉન્હોને જો સુધીર ભાઈ શાહ ને જો પ્રોસેસ બતાયા કે સારા પ્રોસેસ બ્રેઇન કરતા હૈ નોલેજ કા બ્રેઇન મેં યે બ્રેઇન હમારી इसको कहते हैं द्रव्य इंद्रिय है, ये द्रव्य इंद्रिय है, इसमें एपरेटस है, इसमें जो चेतना फिर काम कर रही है वो भाव ज्ञान भाव इंद्रिय बनती है, वो okay. करती है, लेकिन उन्होंने जो स्पष्ट किया कि सारा कंट्रोल यहाँ से होता है, ब्रेन जो है वो हमारा एक उपकरण ऐसा है और वो भी डेवलप अलग अलग है. उन्होंने जो इसे बताया कि बंदर हमारे पूर्वज थे तो बंदर का जो ब्रेन है और आदमी का ब्रेन है उसमें क्या डेवलपमेंट हुआ. डार्विन की थियोरी को हमें स्वीकार करने की जरूरत नहीं है कभी हम बंदर से आदमी बने, लेकिन हमें डार्विन ये बताता है एक्चुअली कि बंदर तक ब्रेन का विकास इस स्टेज तक. आज भी बंदर का विकास वही है जो बंदर तो 1,00,000 साल पहले बंदर था. उस बंदर में भी इस बंदर में कोई विकास नहीं हुआ, लेकिन बंदर के ब्रेन में और आदमी के ब्रेन में 90% तो समानता है, 95% समानता है. फर्क जो है नियोकॉर्टेक्स का, जो कल उन्होंने बताया नियोकॉर्टेक्स और फ्रंटल लोब, खास करके फ्रंटल लोब में जो उन्होंने बताया कल, एक्चुअली ही शोड द पिक्चर दैट रेड थिंग बिकम बिगर. ये जो ये इसीलिए अब मनुष्य देह का जो गुणगान, जो गुणगान मतलब हम उसको कहते हैं मनुष्य का देह, देवता का देह आपको मिल जाएगा तो उससे कल्याण नहीं होने वाला. जो सुपीरियर है बहुत सब दृष्टियों से, देवता का देह एक ही शरीर है, वहाँ ये रोग शोक दुख दारिद्र ये सब नहीं है कहीं भी जा सकते में. अरे उसके लेकिन उसकी वैल्यू बाजार में कम है धर्म के बाजार मनुष्य वो देवता का ब्रेन या जो भी उसके उस पास मन की इंद्रिय का उपकरण जो भी है, अवधि ज्ञान जन्म से मिल गया उसको, विभव ज्ञान मिल गया शुरू से, मिथ्यात्वी है तो ये ले, ये इसको एवरी देवी देवता मिल गया.
उस रूप में तो साइंटिस्ट से कितना बड़ा ब्रेन है उसके पास में, और विद्याएं सारी उसमें अंदर भरी हुई है देवता, इसीलिए तो देवता के पास में विद्या जो है वैकली शक्तियां है, चाहे जैसे वो करके कर सकता है। वो सब होने के बावजूद भी उसके ब्रेन में क्या कमी है, मनुष्य का ब्रेन में वो चीज है, ये अगर वैज्ञानिक लोग हमें बताते हैं, हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि इसीलिए ये जो है मानुसत्तम सुई सद्धा दुर्लभम, ये कहा है सबसे पहले मनुष्य जन्म दुर्लभ है। 84 लाख जीव योनि में देवता भी हम कितनी बार बन गए, हजारों लाखों करोड़ों अनंत कितनी बार बन गए, सब कुछ मिल गया, उससे हो जा क्या, तो उससे फायदा क्या हुआ, हमें आत्मा को क्या फायदा हुआ उससे, आत्मा मनुष्य शरीर को प्राप्त किए बिना अपने स्वरूप को जानेगा भी तो उसको एक साधन चाहिए कर्मों का वो करने के लिए, वो मनुष्य देह में भी ये वैज्ञानिक कहते हैं ये इम्पोर्टेंट है, मानवता और मनुष्य देह, बाकी ना मनुष्य हो पड़ा कैसे यमय ना हो पार्थिव दूर को है, पण पेलो भाग ताके नथी ये बात કારણ નથી એ માં એમ છે ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટ ઇઝ અવેલેબલ બંને જે સમજતો હોય કે નહીં સમજતો, હવે સમજ્યો હોય એ એનો ઉપયોગ એ રીતે કરે કે જે સમતા ભાવથી અને અને એ જ વસ્તુનો ઉપયોગ બીજા જે કરે એ વધારે કર્મોને આકર્ષિત કરે. પહેલાં આવતું કે આ ગામડેથી આવ્યા ને મિનિસ્ટરો, એમને ફ્રીજ બીજ જોયું ના હોય તો અહીં ધારાસભ્ય થયેલો ફ્રીજ બને ને તેમના વાઈફ એમાં કપડાં ગોઠવે, ખબર ના હોય. મેં સારા લોકોને જોયા છે કે એમાં છે ને ઉપરનું ખાનું એમાં પૈસા મૂકે, મારે મેં જોયા છે એ શું સેફ એમ કરીને ઠંડા પૈસા આવી ગયા, એટલે આ કે ગેમ છે મારે. તો એ 5 જ્ઞાન કી બાત બતાઈ, ઓફ ધીઝ ધ ફર્સ્ટ ટુ આર ડાયરેક્ટ ઇનડાયરેક્ટ વિથ ધ હેલ્પ ઓફ સેન્સ ઓર્ગન, વાઇલ ધ લાસ્ટ 3 આર ડાયરેક્ટ ઓર ઇમિડિયેટ વન એઝ દે આર ફ્રી ફ્રોમ ધ ડિપેન્ડન્સ અપોન ધ સેન્સ ઓર્ગન. તો અબ યે જો જ્ઞાન કી ઉપલબ્ધિ હૈ અતિન્દ્રિય જ્ઞાન કી, ઉસમેં ભી જબ હમ ઉત્કૃષ્ટ અતિન્દ્રિય જ્ઞાન કેવલ જ્ઞાન પ્રાપ્ત કરેંગે તભી જા કરકે આત્મા કા ડાયરેક્ટ સાક્ષાત્કાર હમારા હોગા. હમ શ્રુત જ્ઞાન સે જો જાનતે હૈ આત્મા કા સાક્ષાત્કાર કર રહે હૈ, આત્મા કો જાન રહે હૈ, વો ઇન્દ્રિયો ઇસકા મન કા માધ્યમ ઇસકા. ધ કન્સેપ્શન ઓફ ધ લેટર કેટેગરીઝ મે અપીયર રાધર ડોગમેટિક, એટલે આને સ્પષ્ટ વેદન ને અસ્પષ્ટ વેદન કહેલું છે. અંધારામાં ખૂણામાં બરફ પડ્યો હોય એટલે ઠંડક આવે એટલે આપણને ખબર પડે ઠંડક છે, પણ પેલો અનુભવ છે તા કે બરફ પર હાથ મૂકીને જે અનુભવ થાય તે એટલે એ ડાયરેક્ટ એ ડાયરેક્ટ. ધ કન્સેપ્શન ઓફ ધ લાસ્ટ 3 કેટેગરીઝ મે અપીયર રાધર ડોગમેટિક, બટ ઇટ શુડ બી રિમેમ્બર્ડ ધેટ ધ વાઇટલ સોર્સ ઓફ જૈન થિયરી ઓફ નોલેજ લાઈઝ in this conception. If the soul has the ability to know everything, it must know independently and without external help. This is our hypothesis. This is a fundamental axiom that we have to accept first. There is no logic. Why? It is there. By nature, if it is not that, then no sense of talking about all this. We have to accept it, grant it. There is this perfect knowledge inherent in the soul. Without the aid of anything, it can know. अब जैसे भगवत सूत्र में क्वेश्चन आया है कि यह जो केवल ज्ञानी जो है वो उनके पास 5 इंद्रियां तो होती है और इधर केवल ज्ञान भी हो गया, तो अब वो जो देखेगा सुनेगा तो इंद्रियों से सुनेगा क्या, ध्यान से सुनेगा और इंद्रियों से नहीं सुनेगा, वो डिफंक्ट हो जाएगी, सिर्फ द्रव्य रह जाएंगी, बस द्रव्य द्रव्य रह जाएगी, बस यूज कोई है ही नहीं. तो जो नौ संगी हम बोलते हैं, अच्छा वो फिर मन के 2 फंक्शन, उसके लिए प्रश्न आया था केवली के मन है कि नहीं है,
केवली के मन है, लेकिन मन जो है वो ज्ञानात्मक नहीं है, वो मन जो है वो क्रियात्मक है। क्रियात्मक हाँ, मन के दो फंक्शन है, एक ज्ञानात्मक एक क्रियात्मक। आज की आधुनिक भाषा में उसको समझें कि हमारा जो ब्रेन है, जो मन का द्रव्य उपकरण है, उसके भी दो फंक्शन है, ज्ञानात्मक और क्रियात्मक। ज्ञानात्मक फंक्शन जो होता है उसका नर्वस सिस्टम का जो पूरा नेटवर्क है उसको हम कहते हैं सेंसरी नर्व्स। उसका एक ही काम है, वो खाली एफरेंट होती है, बाहर से भीतर तक नॉलेज ले जाना, दैट इज कॉल्ड सेंसरी नर्व्स। उसकी डायरेक्शन जो होती है फ्रॉम आउटवर्ड टू इनवर्ड वर्ल्ड। पांचों इंद्रियों के विषय जो एक्सटर्नल वर्ल्ड में है उसका जब अनुभव होता है सेंस को, तो वो सेंसरी नर्व फ्रॉम एक्सटर्नल टू इंटरनल टू सेंट्रल नर्वस सिस्टम, वो जो सारा वर्क है मन का वो सेंसरी है, वो ज्ञानात्मक है। तो मतिज्ञान सूदगाम में उसका उपयोग होता है। और दूसरा मन का फंक्शन है जिसको हम कहते हैं क्रियात्मक, इसको कहते हैं मोटर नर्व्स, मैकेनिकल नर्व्स। वो कहाँ से चलती है? वो ब्रेन और स्पाइनल कोर्ड से बिगिन होती है और उसका एंड का होता है, उसका एंड जा करके बॉडी के हर एक लास्ट पोर्शन में जाके वो एंड होता है। तो जहाँ जहाँ सेंसरी नर्व है वहाँ वहाँ मोटर नर्व, इनसाइड टू आउटसाइड, उसका उसकी डायरेक्शन एफरेंट होती है। वो इधर वाली है, वन वे ट्रैक है, ये ट्रैक आने का है, ये ट्रैक जाने का। तो केवल यानी के द्रव्य मन जो है, द्रव्य मन जो होता है उसमें जो उपयोग करते हैं वो सेंसरी नर्व का उपयोग नहीं करते हैं, क्यों? उनको जरूरत भी नहीं है और डिफंक्ट हो चुकी है। है सेंसरी नर्व है, लेकिन सेंसरी नर्व जो है उसके द्वारा ज्ञान न करके, क्योंकि वो इनडायरेक्ट है, अनलिमिटेड है, वो डायरेक्ट ज्ञान का उपयोग करते हैं, ज्ञानात्मक मन उनका काम नहीं कर रहा, नहीं कर रहा है, सिर्फ क्रियात्मक काम, जो कि ब्लड ब्लड लेके जाना, ब्लड लेके आना, नहीं, सारा सारा जो बॉडी माइंड वोकल मेंटल एक्टिविटी, वोकल एक्टिविटी एंड फिजिकल एक्टिविटी, फिजिकल एक्टिविटी में ब्लड है, सारा ही काम है, इनसाइड टू आउटसाइड, हाँ, उसका मोटर नर्व कर, मोटर नर्व्स आर वर्किंग एंड दैट इज आपनो हार्ट भी जो काम करे छे, ये मोटर नर्व द्वारा फ्रॉम द सेंट्रल नर्वस सिस्टम ब्रेन एवरी सेकंड एक मैसेज हार्ट पासे जाए छे, एनी जुदी नर्व छे, वेगस नर्व कहवाय छे, एनाथी मोटर नर्व एनु पल्सेशन नु रेट जे छे कंट्रोल करे छे। इट इज नॉट कंट्रोल बाय हार्ट इटसेल्फ, इट इज कंट्रोल बाय ब्रेन, CNS, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ऑटोनोमस है। तो जो ज्ञानात्मक मन हुआ और भाव मन जो हुआ वो सेम हुए या नहीं हुए? नहीं, भाव मन तो आत्मा के अंदर जो मन की एक्टिविटी हो, तो चेतना, जब हमारी चेतना योग आत्मा, अब ये वही बात जो कल मैंने बताई थी कि जो में विधि आत्मा नहीं है, और केवली में भी चतुर्दश गुण स्थान में द्रव्य रूप में है वीर्य, भाव रूप में नहीं है, लेकिन तेरहवें गुण स्थान में द्रव्य वीर्य भी है और भाव भी है। क्यों? कि वो जो वीर्य है आत्मा, वो वीर्य आत्मा का है, वो वीर्य आत्मा का जो है, क्योंकि अंतराय कर्म का उन्होंने क्षय कर दिया, वो अवेलेबल एनर्जी है, आत्मा की अपनी शक्ति है, वो शक्ति का नियोजन मन के पुद्गलों को, भाषा के पुद्गलों को और ये शरीर औदारिक वर्णा के पुद्गलों को ग्रहण करने में मानसिक वाचिक और कायिक योग तेरहवें गुण स्थान में चलता है। वो उसी को कहता है कि केवली के मन है। तो केवली के मन और इंद्रियां जो ज्ञानात्मक है वो नहीं है, और केवली के जो मन है वो क्रियात्मक है शरीर। पुस्तक में है कि ज्ञान करवे मन नु काम, में मन नु काम छे स्मृति चिंतन कल्पना, ज्ञान तो अध्यवसन ना आधारे થાય છે, બરોબર? હા, પણ છે, પણ એમાં જે માધ્યમ બને છે જ્ઞાન ના, એટલે આમ તો જ્યારે કે ભી માધ્યમ બને, બરોબર છે, એ ભી જ્યારે કેવલ હેલ્પ અપ કોનું તકે પહેલા થી કેવલ જ્ઞાની જ્યારે થઈ જાય છે ત્યારે પછી એ મન નું માધ્યમ નથી કામ માં, બરોબર? આપણે લઈએ છીએ એ નથી, મન કાયમી તો છે નહીં, મનનો બધા ખેંચી કે છોડીએ તારે જ છે, બસ
मनोवर्गणा पुद्गल ने पकड़वा पड़े। तो भगवान को जो वेदना हुई वो क्रियात्मक पक्ष हुआ मन का, बस उससे पता लगा उनको कि मेरे वेदना हुई। वेदना हुई। मेरे हुई नहीं, देह को ही। हाँ, देह को हुई। ध्यान में रखने, वी हैव टू, ये अप्रमत्त अवस्था करनी जरूरी है। हमें तो ये होता कि मेरे को ये श्रम भगवान को भी पता है। ये अगेन चीटिंग है। निश्चय ना पता ना, एक प्रश्न હવે જે આખી લેશિયાની વાત છે એ એ ઇલેક્ટ્રોમેગ્નેટિક રેડિએશન્સ ગણો અથવા તો એનર્જી છે, શક્તિ છે। હવે જે આત્મશક્તિની જે વાત કરીએ છીએ આપણે, કે આત્મશક્તિથી કર્મની શક્તિ તોડવાની છે, એટલે સ્વભાવમાં રહેવાની, પહેલાં તમે ના કશું કરી શકો। હા, પણ એ જે છે, સમજો કે અશુભ લેશિયાના આપણે જે ટ્રાય કરીએ પુરુષાર્થથી, હવે એ તમે જે કહો છો એ પ્રમાણે સિદ્ધ થયા પછી 14મા ગુણસ્થાનમાં તો એની જરૂરત જ નથી, એ ત્યાં સુધી ચાલશે જ્યાં સુધી એ પુદ્ગલ સાથે ભેગો છે ત્યાં સુધી એ આત્મશક્તિનો ઉપયોગ થાય છે। પણ એ આત્મશક્તિ જ છે, કઈ શક્તિ કહી શકાય?